ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ ਸਟੱਡੀ ਬਜ਼ਰ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਟੱਡੀ ਬਜ਼ਰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪੇਡ ਕੋਰਸ ਲਾਂਚ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਂਡ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਚਾਰ ਸਬਜੈਕਟਸ ਰੱਖਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮੈਥਸ ਐਂਡ SST ਪੰਜਾਬੀ ਐਂਡ ਇੰਗਲਿਸ਼। ਮੈਥਸ ਦੀ ਅੱਜ ਸੈਕਿੰਡ ਡੈਮੋ ਕਲਾਸ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਪਲੋਡ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਐਂਡ ਅੱਜ ਜੋ ਅਸੀਂ ਟੌਪਿਕ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਿਟੀ ਪਾਰਟ 2। ਇਸਦਾ ਅਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਿਟੀ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿੱਥੋਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਿਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਕੁਐਸਚਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਇਨਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਾਈਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਰਡਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਬੈਂਕਿੰਗ ਲੈਵਲ ਤੇ SSC ਲੈਵਲ ਤੇ ਉਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸਦੀ। ਸੋ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਣਗੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂਗੇ ਜੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਕੋਡ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜੀ। ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਾਂ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਚਣਾ ਹੈ, ਮਕਾਨ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮਹਿਲ ਉਸਾਰਨ 'ਚ ਸਮਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਉੱਚੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੱਲਾਂਗੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਾਰਡਸ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਇਹਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਸ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿੰਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕੁਐਸਚਨ ਕਲੀਅਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਣ ਦੀ 0 ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਓਕੇ, ਕਾਰਡਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਸ਼ ਦੇ ਪੱਤੇ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਹੇਅਰ ਕੈਨ ਸੀ ਇਹ ਕਾਰਡਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੋ ਕਾਰਡਸ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ 1x1 ਸਾਰੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਇਹਦੇ 'ਚ 4 ਕਲਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਨਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਜੀ। ਆਹ ਤੁਸੀਂ 4 ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਡਸ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬੇਸਿਕ ਨੌਲੇਜ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਿਟੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਓਕੇ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਪੇਡਸ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਕਮ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਅਨੁਵਾਦ ਹੀ ਦੱਸਦਾ ਜਾਊਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ। ਕਲੱਬਸ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਚਿੜੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਰਟਸ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਪਾਨ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨੂੰ। ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਫੋਰਥ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰਹੇਗਾ ਡਾਇਮੰਡਸ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਟ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਓਕੇ, ਹੁਣ ਇਸ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਚਰਚਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਲੈਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਲੈਕ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਨ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਿੰਬਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਸਦਾ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਰੈੱਡ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਓਕੇ, ਹੁਣ 13 ਪੱਤੇ ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, 13 ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਐਂਡ 13 13, ਕਲੀਅਰ। ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਾਰਡਸ 52, 52 ਕਾਰਡਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਟੋਟਲ ਪੱਤੇ, 13 13 13 ਕਰਕੇ। ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਿਹੜੇ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਸਮਝ ਲਓ। ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੈਕ ਦੇ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਬਲੈਕ ਦੇ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ 26, ਐਂਡ ਰੈੱਡ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ 26। ਇਹ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਗੱਲਾਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਲਓ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਏ ਇੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਏਸ ਇੱਕਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾ ਕਾਰਡ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਕਾਰਡ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ 13 ਪੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ 13 ਹੁੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿੰਗ, ਜਿਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਐਂਡ ਜੋ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਕੇ ਨਾਲ ਕੇ ਸਿੰਬਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਕੁਈਨ, ਜਿਸਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰਾਣੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਇੱਕ ਪੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਜੈਕ, ਜਿਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਰਿਮੇਨਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਪੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ 9 ਕਾਰਡਸ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆਪਣੇ 2 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 10 ਤੱਕ ਨੰਬਰਸ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਕਲੀਅਰ। ਬਸ ਇੰਨਾ ਸਮਝ ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਇਆ?
जी एक कंसेप्ट क्लियर है फिर क्वेश्चन किधरों मर्जी आ जाए ना। ठीक है चलो क्वेश्चन मैं वन बाय वन तुहानू पूछना चाहूंगा तो तुसी खुद सॉल्व करोगे। ओके तुसी एक कार्ड्स है, कार्ड्स दी कट्टी है तुहाडे कोलों, चंगी तरह सफल करन तो बाद, चंगी तरह तराशन तो बाद तुसी अचानक रैंडमली पत्ता अचानक बाहर निकालिया एंड उसकी की पॉसिबिलिटी है, की प्रोबेबिलिटी है कि वो पत्ता हार्ट्स यानी पान दा होएगा, पहला क्वेश्चन। ठीक है सो देखो हार्ट्स दी प्रोबेबिलिटी की है, पहला क्वेश्चन दस रहे हैं पीई। मैं दस्या सी ना कल भी क्वेश्चन दस्या सी प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट जो तुहाडे तो पूछा गया है, समथिंग इज लाइकली टू हैपन, यू कैन डिस्क्राइब प्रोबेबिलिटी किसी घटना दी होने दी संभावना जो तुसी चाहते हो, तो तुहानू दस्या सी फेवरेबल आउटकम्स, फेवरेबल किन्ना है 13 अपॉन टोटल आउटकम्स, टोटल आउटकम कितने हैं 52, कटिंग करके तुहाडा जो आंसर आ रहा है 1/4, याद रखो 1/4 केड़ा है जी प्रॉपर फ्रैक्शन, उचित पिन दे विच आ रहा है, 0 तो 1 दे विचकार ही रिजल्ट मिलेगा। बार बार ये गल कह रहा हाँ नंबर कितने इतने खोना दियो जी, फिर कितने कहो स्टडी बजर ना जुड़े सीगे, स्टडी बजर का नंबर जान ही नहीं दिता। हाँ जी सो गल करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तुहानू आ सकता है कि तुसी चंगी तरह, सिंपल ग्राउंड लैवल तो स्टार्ट करांगा अगे वन बाय वन देखते जावांगे। सेकेंड क्वेश्चन जो अभी देख सकते हैं तो ये पूछ सकता है भी रेड कलर दे पत्ता आने दी की प्रोबेबिलिटी है, की संभावना है, तुसी देख सकते हो रेड कलर तो अपने को 26 है, तो तुसी देख दोगे 26 अपॉन 52 कटिंग करके तो आंसर आ जाएगा 1/2 प्रोबेबिलिटी हुई कि नहीं हुई। ओके होर क्वेश्चन किस तरह आ सकती है, हाँ एक क्वेश्चन जो होर मैंने देखने को मिल सकता है कि एक इक्का आने दी की संभावना, इक्का कोई मर्जी हो इक्का एक एदे च है एक एदे च है एक एदे च है एक एदे च है, तो एदी आउन दी की संभावना है, तो इस दे आउन दी संभावना होएगी 4/52, क्यों 4/52 तो 4 1 है ना अपने को, टोटल टोटल आउटकम्स अपने कुल नतीजे किन्ने हैं 52 कटिंग करके तो हटा आंसर आ जाएगा 1/13 क्लियर। ओके थोड़ा होर एक्सप्लेन करना चाहूंगा, यस ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये स्टूडेंट्स नोट कर लेना। देखो ये तस्वीर वाले पत्ते कौन होंगे, फेस कार्ड, दोबारा दस रहे हैं किंग क्वीन जैक, इन्हों फेस कार्ड्स कहते हैं, इन्हों तस्वीर वाले पत्ते कहते हैं, तो 3 होंगे अभी, चाहे स्पेड्स की गल कर लो, भावे क्लब्स की गल कर लो, हार्ट्स की गल कर लो, डायमंड्स की गल कर लो, 3 3 होंगे है, तो तुहाडा क्वेश्चन आ सकता है कि एक तस्वीर वाला पत्ता आने की संभावना है, तो तस्वीर वाले पत्ते टोटल कितने हो गए 12 3 6 12। ओके टोटल आउटकम कितने हैं 52, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट्स किन्नी आ जाती है जी अपनी कटिंग करने ते 4 दे टेबल ते 3 ते 4 दे टेबल ते जो अपन देखने को मिल रहा है 13 प्रोबेबिलिटी तुम्हारी 3/13 आ जाएगी क्लियर। होर जो क्वेश्चन मैं देखने को मिल सकता है, हाँ एक पूछा जाता है एक नंबर कार्ड आएगा, मतलब जिससे कोई नंबर लिखा होगा उसकी की प्रोबेबिलिटी, उसकी की संभावना है, तो देखो डियर स्टूडेंट्स 9 1 के बीच होंगे है, 9 2 18, 9 3 27, 9 6 36, ठीक है, तो तुहाडी जिहड़ा नंबर्स कार्ड आउण दी जिहड़ी संभावना रह जाती है तुहानू पता है 36/52, 36/52 आ जाएगा, कटिंग हो रही है, कटिंग हो रही है अपने 4 दे टेबल ते 4 दे टेबल ते 9 ते 4 दे टेबल ते 13 ते, नंबर कार्ड आउण दी जो प्रोबेबिलिटी है वह 9/13 रहने वाली है। अच्छा होर इस तो इलावा होर क्वेश्चन इत्थों की हो सकती है, तुहानू क्वेश्चन आ सकता है कि एक क्वीन आने की प्रोबेबिलिटी है, एक जैक आने की प्रोबेबिलिटी है, एक क्वीन किंग आने की प्रोबेबिलिटी है, तो ये सारे क्वेश्चंस तुहाडे क्लियर हो जाएंगे जे तुहाडी ये कंसेप्ट क्लियरिटी है, जेकर तुहानू ये सारा जो सब कुछ इहदे बारे पता है जी। सो कार्ड्स नाल ये समस्यावां ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन तुहाडा रह सकता है। इस तो बाद नैक्सट जो असीं गल करन जा रहे हाँ वो अपना जो क्वेश्चन रहेगा सेकेंड जो अपनी समस्या रहने वाली है वो है अपनी कॉइन्स नाल संबंधित, कई समस्या कॉइन्स, देखो जी एक सिक्का है मेरे को, ठीक है तुसी देख सकते हो इस तरह की क्वेश्चन कहने आएगी, उस पर सारी विस्तार पूर्वक चर्चा करांगे कॉइन्स, ठीक है एक कॉइन 2 हिस्से होंगे, इस कॉइन के 2 हिस्से, पहला तो हमें पता होना चाहिए हेड और टेल, चित और पट भी इसमें कह दिया जाता है, ठीक है हेड और टेल, हम इस बारे भी चर्चा करांगे, टोटल एक क्वेश्चनिंग कितने तरीके हो सकती है
एक सिक्का उछाले गया, एक कॉइन उछाले गया, एक क्वेश्चन आ गया ना तो भी मतलब सोने से सुहागा ही हो जाएगा, बहुत सौखा क्वेश्चन है। एक सिक्के उछाले गया, ठीक है, ते एक हैड है एक टेल है, इस उछालन पे हैड आउन की की प्रोबेबिलिटी है। देखो जी एक सिक्के उछाल रहे हैं तो टोटल आउटकम कितने है, टू, एक हैड आ सकता है टेल आ सकता है, तो हैड जो फेवरेबल आउटकम कितना है, हैड आउन की प्रोबेबिलिटी है 1/2, ठीक है। ते जो तुम्हें टेल पूछा जाता है 1/2, सम ऑफ जो टोटल इवेंट्स से उन्होंने प्रोबेबिलिटी का किनारे का अपना 1 रहने वाला है जी, क्लियर, एनी डाउट। सेकंड क्वेश्चन, अब क्वेश्चन इथों स्टार्ट होएगी, थोड़ा ध्यान रखियो जी, तुसी दो कॉइंस इथों क्वेश्चन अपनी स्टार्ट हो जाती है। देखो जी दो कॉइंस इकट्ठे उछाले जाते हैं, दो कॉइंस इकट्ठे उछाले जाते हैं, क्वेश्चनिंग आ सकती है, मैं तुम्हें पहला दस रहा। इथों चार तरीके के क्वेश्चन, चार पांच तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो देखो पहली गल तो आ जिन्ना थोड़े को जिन्ने पहले कॉइन या पहली जी होंगी ना कंडीशन, उसका फॉर्मूला ध्यान रखना, उसके उपर एन ला दो, एन मतलब जिन्हें कॉइनस रख रहे हो बस वह नंबर, वो टोटल आउटकम का होंगे, एक आधा नतीजा थोड़े को भी टोटल आउटकम सिर्फ इन्ने तरीके निकल देंगे है भी दो कॉइनस तुम उछाड़ोगे ना, दो कॉइनस उछाड़ोगे तो चार नतीजे आ सकते, चार तरह के। देखो जी सिंपली गल है ना, तुसी दोनों कॉइन्स उछाले तो हो सकता है दोनों हैड हो, दोनों हैड हो सकता है दोनों टेल हो, ये भी कोई दो रहेंगे, हो सकता है पहला हैड हो दूजा टेल हो सकता है पहला टेल तो दूजा। ओके इतों क्वेश्चन भी बन सकता, हम मेरा एक क्वेश्चन है भी क्वेश्चन बन भी सकता है, तो हमें यह आ सकता है कि दो कॉइन्स इकट्ठे उछाले गए तो दोनों चो दोनों की हैड आने की की प्रोबेबिलिटी है। ये स्टूडेंट देखो दोनों हैड हो गए तो यह तो एक ही चांस बनता है ना, देखो जी दोनों हैड आएंगे, हैड आने की की प्रोबेबिलिटी है दोनों हैड हो, ठीक है, दो हैड आने के एक ही नतीजा हो सकता है ना, आप करा एक बटा चार लिख देंगे फेवरेबल आउटकम टोटल आउटकम्स। अच्छा दोनों टेल हो दोनों टेल हो इसकी की प्रोबेबिलिटी है, एक ही कंडीशन हो सकती है ना, एक बटा चार इसका भी आ जाएगा। अच्छा एक हैड एक टेल हो इसकी की प्रोबेबिलिटी है, इसका आ जाएगा, दो कंडीशन है, ये तो नहीं कहना कि पहला हेड होना चाहिए दूजा टेल होना चाहिए, यह जी कोई कंडीशन नहीं है, तो तुम दो बटा चार एक बटा दो कंडीशन इसकी आ जाएगी। हाँ तीजा क्वेश्चन बड़ा सोहना लॉजिकल क्वेश्चन बन सकता है, क्वेश्चन आ सकता है भी एटलीस्ट वन टेल हो गई या एटलीस्ट वन हैड हो गई उसकी की प्रोबेबिलिटी है। देखो जे मैं पूछला भी एटलीस्ट वन हैड होना चाहिए तो चार आउटकम्स ने उन्होंने एक ही ऐसी कंडीशन है ना दोनों टेल अगे है बाकी चाहे घट्टो घट एक तो अपना हैड है ही ना तो एटलीस्ट वन हैड होने की जो अपनी प्रोबेबिलिटी रहेगी एटलीस्ट वन हैड यह रहेगा अपना। तीन कंडीशन ऐसा है तीन बटा चार तुम कर दोगे, उम्मीद करना कि यह दो कॉइंस वाला कंसैप्ट समझ आ जाएगा। हम तीसरा कंसैप्ट जो असं कॉइंस का समझ जा रहे हाँ थ्री कॉइंस में उछाले जाता है, ठीक है, उस बारे भी चर्चा करते हैं। सो देखो जिन्ना डीप पढ़ोगे ना उन्ना ज्यादा वधिया लगेगा, ठीक है, थ्री कॉइंस रट्टा मार रहे तो कोई गल ही नहीं, आप उस तरीके सीखेंगे। थ्री कॉइंस में उछाड़िया गया है, ठीक है, थ्री कॉइंस में उछाड़िया गया है, वन टू थ्री तिना इकट्ठा उछाड़िया जाता है एंड तुसी देखो टोटल आउटकम कितना, मैं तुहानू कहा ना टू टू के उपर आ जी एन पावर ला देनी है, आप करेंगे एट आउटकम टोटल हो सकते हैं, टोटल आउटकम कितने हो सकते हैं एट, किड़े किड़े हो सकते हैं थोड़ा आप सोच के देखो, दोनों है तीनों हैड हो सकते हैं, ठीक है, तीनों टेल हो सकते हैं, ठीक है, ओके आप पहले दो हैड हो सकते हैं, ए दोनों हैड हो सकते हैं एंड ए दोनों हैड हो सकते हैं, क्लियर, ओके ए टेल हो गया, ए टेल हो गया, ए टेल हो गया, कोई वेस्ट दो राय नहीं है। इसी तरीके ना ए दोनों टेल हो सकते हैं, ए दोनों टेल हो सकते हैं एंड ए दोनों टेल हो सकते हैं, बाकी जरा देख सकते हो वो हैड हो सकता है, सिंपल जी गल है कि नहीं। क्वेश्चनिंग करने वाला दमदार तरीके ना क्वेश्चनिंग किस तरीके ना कर सकता है कि तीनों हैड होने की की प्रोबेबिलिटी, सिंपल जी गल है एक ही चांस ऐसा बनता है भी एक कंडीशन ही ऐसी हो सकती है ना तीनों वो हैड होंगे तो तुम की कहोगे फेवरेबल आउटकम अपॉन टोटल आउटकम, समझ। ओके दूसरे तरीके होर समझा चाहूंगा, तो आ सकता है तीनों टेल होने इसकी की प्रोबेबिलिटी है तो तुम कहोगे तीनों जे अपने होने टेल उसकी भी एक बटा अठ रहेगी, ठीक है, दो हैड होने चाहिए है कहूंगा दो हैड हो
उसकी की प्रोबेबिलिटी है, तुसी देख रहे हो दो हेड है, एक एरिया दो ते तीन, दो कंडीशंस ऐसी हैं। अच्छा ध्यान रखो क्वेश्चन दे विच फर्क होएगा, ठीक है, क्वेश्चन दे विच फर्क कैसे हो सकता है, एक तो सीधे कह सकते हो कि दो हेड ऑन की प्रोबेबिलिटी है, तो तुहानू पता है तीन ही कंडीशन ऐसी हैं, एक एंड दो एंड तीन, तीन कंडीशन ऐसी हैं, तो ये लिख देंगे तीन बटा आठ। क्वेश्चन और बढ़िया तरीके से पूछा जा सकता है, एटलीस्ट टू हेड्स होने चाहिए है, एटलीस्ट टू हेड, तीन का ए है, एदे चीज दा घट्टो घट दो पए है ना, तो तुसी कह सकते हो ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा कमाया जा सकता है, चार बटा आठ, एक बटा चार इसका आंसर आ जाएगा, क्लियर, एक बटा सॉरी एक बटा दो इसका आंसर आएगा। तीसरा जो क्वेश्चन आ सकता है, इतों ही क्वेश्चन बना सकता मैं, एटलीस्ट वन हेड, घट्टो घट एक हेड होना चाहिए है। देखो इस कंडीशन टाल दो, इस कंडीशन टाल रहे भी तीनों टेल है, बाकी सब देखो घट्टो घट एक हेड तो तुम्हें दिखाई दे रहे ना, तो उसकी प्रोबेबिलिटी, हाँ इस दा क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ज्यादा चांस है जे क्वेश्चन दा क्वेश्चन पेपर दा डिफिकल्टी लेवल होया, ए है घट्टो घट एक हेड या घट्टो घट एक टेल। सो इन्ने तरीके की क्वेश्चनिंग क्वाइंस चो पूछी जा सकती है, उम्मीद करता कि तुहानू क्वाइंस दा कंसेप्ट चंगे तरीके नाल समझ आ गया होगा। ओके हुण असी एक शानदार क्वेश्चन होर जो टाइप है उस वल वधदे हां, तो हटा हो सकता है डाइस जिन्हों असी कह दें हाँ पासा कह दें, ठीक है, पासे रिलेटेड क्वेश्चनिंग हो सकती है, ठीक है, तुसी देख पा रहे हो यह पासा जो तुसी अक्सर ही देखा होना है, ठीक है, तुसी अक्सर छोटे होंदे ने यूज किया होना है, महाभारत का भी ट्रेंड चल रहा है अजकल, अक्सर तुसी देखा होना शकुनी यूज कर रहे इसनों। पासा एक क्यूब शेप दे विच हुंदा है, कण शेप दे विच हुंदा है, तो नैचुरली गल है क्यूब्स दे जिहड़े अपने छे आउटकम्स हुंदे है, सिक्स आउटकम बनते हैं, क्लीयर, ओके सिक्स आउटकम बनते किहड़े है, एक दो तीन चार पांच छे सात आठ हुंदे है, तुहानू पता है शानदार तरीके नाल स्टडी बजर नाल जुड़े हैं छोटी छोटी गल्लां तुसी जानदे ही हो। ओके छे आउटकम है, उहदे ते लिखा हो सकता है एक दो तीन चार पांच छे, एंड यह डॉट की शेप भी हो सकता है, एक एक दो एक दो तीन एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच छे, यह तुसी देखा होगा बहुत बार। ओके सो पहला का क्वेश्चन यह है कि हम इतों क्वेश्चन बहुत तरीके पूछी जा सकती है, एक डाइस में अचानक उछाले जाता है तो की संभावना है कि चार आने की की संभावना है या तीन आने की या दो आने की संभावना है, ता किसे एक नंबर का पूछा जाए तो वह एक बटा छे ही आएगा, नो डाउट ये कोई सोचने वाली गल ही नहीं है। हाँ दूजी क्वेश्चनिंग आ सकती है एक ऑड नंबर आने की की प्रोबेबिलिटी है, एक ऑड नंबर टांग संख्या आने की की संभावना है, टांग तुसी देख पा रहे हो एक तीन पांच, कल भी अपन डिस्कस किया है, तो आ जाएगा तीन बटा छे एक बटा दो आंसर आ जाएगा। अच्छा क्वेश्चन आ सकता है एक इवन नंबर आने की की प्रोबेबिलिटी है, एक जिस्त संख्या आने की की प्रोबेबिलिटी है उसका भी तीन बटा छे आएगा एक बटा दो, तुसी ये भी देख पा रहे हो, ठीक है, तो जे तुहानू पूछा जाए प्राइम नंबर, प्राइम नंबर मैं कल भी इस बारे डिस्कशन कर चुका हाँ, एक जिस्त संख्या आने की प्रोबेबिलिटी की संभावना है, तो तुसी देख पा रहे हो टू थ्री एंड फाइव जिहड़े तीन ही प्राइम नंबर हैगे है, तो तुसी कह सकते हो तीन बटा छे इसकी भी प्रोबेबिलिटी अपनी जी एक बटा दो रहेगी। चौथा जो क्वेश्चन हो सकता है सॉरी पंजवा क्वेश्चन बन सकता है एक कॉम्पोजिट नंबर, कॉम्पोजिट नंबर संयुक्त संख्या पास संख्या आने की की प्रोबेबिलिटी है, तो तुसी देख पा रहे हो कि वह अपने किन्ने ने टोटल ये चार एंड छे दो ही अपने कॉम्पोजिट नंबर ने, तो तुसी कहोगे दो बटा छे एक बटा तीन इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन एक होर शानदार आ सकता है नंबर लैस दैन सैवन, ठीक है, एक सत तो छोटी संख्या भी पासा केड़ा मर्जी छाड़ लो क्या मर्जी छाड़ लो सत तो छोटा ही आएगा क्योंकि यह श्योर सर्टेन इवेंट है, इस करके इसकी संभावना है जी वन रहने वाली है, इस आप सोल्व नहीं करेंगे इसको। क्वेश्चन आ सकता है भी छे तो वड्डी संख्या, ठीक है, आने की संभावना है वह तो जीरो है ना, किन्ना मर्जी छाड़ लो ऐ थोड़ी है कि एक है सत्त बन जूगा दो है जो अठ बन जूगा, कोई संभावना नहीं बनती। ओके सो ये क्वेश्चनिंग इस एक डाइस नूं छाड़न ते आ सकदी है, ठीक है। ओके सो नैक्सट जो असी गल करन जा रहे हाँ दो पासे इकट्ठे छाड़े जाते हैं, बड़ा शानदार क्वेश्चन बन सकता अपने सिलेबस च इस तरह की कोई चांस है नहीं, इतों क्वेश्चनिंग कि बनेगी
दो डाइस इकट्ठे उछाले जाते हैं। डियर स्टूडेंट, मैं तुहानू पहला भी दस्या सी, तुसी देखो भी एक डाइस नू उछालन ते किन्ने आउटकम आ रहे हैं, छे, छे दे उपर एन ला दो टोटल आउटकम। दो डाइस नू उछाल रहे हो, मिंटू से इस दी पावर दो कर दो 36, दो डाइस नू उछालन ते 36 नतीजे तुहानू मिल सकते हैं, 36 जिहड़े आउटकम्स तुहानू मिल सकते हैं। ते ओ देखो तुसी ए दो डाइस जिहड़े उछाल सकते हो, दोनों नू उछालन ते एक ते चार अस्क दे, एक ते पांच अस्क दे, दोनों ते पांच पांच अस्क दे, दोनों ते एक एक, दोनों ते दो दो, दोनों तीन तीन, दोनों ते चार चार, इस तरीके दे बहुत सारे 36 आउटकम आ सकते हैं। तो इन्हां बारे जो असीं डिस्कशन करना चाहांगे, क्वेश्चनिंग किस तरीके नाल आएगी, ऐ थोड़ी कहणगे वी दोनों ते चार आउण दी की संभावना, दोनों ते पांच आउण दी की संभावना, क्वेश्चनिंग किवें आएगी, सम नाल रिलेटेड आएगी, सम नाल रिलेटेड। तुहानूं कहा जाएगा कि दोनों डाइस नूं इकट्ठा उछालिया जांदा है तां की प्रोबेबिलिटी है कि दोनों का जोड़ 10 होएगा। देखो जी, दोनों का जोड़ 10 होने की की प्रोबेबिलिटी है, तो देखो ये कंडीशंस तो तुसी खुद अप्लाई कर सकते हो, एक एक छे हो तो दूजा चार हो, 6 और 4 हो भी जोड़ 10 बढ़ रहा है, पांच पांच कर दो ठीक है, चार छे कर दो ठीक है। इस तो इलावा मैनू नहीं लग रहा कोई चौथी कंडीशन हो जो अपना 10 जोड़ बन जाएगा, तुसी देख पा रहे हो 3/36 कर दो, 1/12 आंसर आ रहा है, क्लीयर और नॉट। दो पॉइंट्स उछाले जाते हैं, दोनों का जोड़ है जो अपना 10 बनना चाहिए, 6 तो वड्डा तो नंबर होंगे ही नहीं डाइस से, तुम एक उछाले, एक तो 6 आ गया, दूजे तो 4 आ गया, पहले तो 4 आ गया, दूजे तो 6 हो गया, दो कंडीशंस तो यही हो गई, तो हो सकता है दोनों से 5-5 हो गए, तो ये कंडीशंस है 1/12। ओके, दूजा क्वेश्चन बन सकता है, सम है जो 11 भी हो सकता है, 11 का की आएगा 6 और 5, 5 और 6, दो ही कंडीशन बनती हैं, इस तो अलावा मैनू तो लगता नहीं कि 11 बनूंगा, तो की आएगा 2/36, 1/18 इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी, क्लीयर। तीसरा क्वेश्चन जो बन रहा है, तीसरा क्वेश्चन आ सकता है सम 12 हो, सम 12 होना चाहिए, एक ही कंडीशन होती है इस तरह की, देखो 6 ते 6 आ जाए ठीक है, तो डाइस को उछालोगे, सम दो डाइस उछालोगे कदे 12 के उपर नंबर नहीं जोड़ नहीं बन सकता, तो यह आ जाएगा 1/36, क्लीयर और नॉट। हाँ जी, सो असी गल कर रहे थे इस तरीके की क्वेश्चन तुहानू डाइस चो देखने को मिल सकती है। हाँ, डाइस की क्वेश्चन एक सोहनी जी होर भी हो सकती है, उस बारे भी मैं तुहानू शेयर करना चाहूंगा। हाँ जी, इस तो बाद ना 10 तो हेठा कोई मर्जी नंबर सोच रखो, मैं एक होर एग्जाम्पल दस दिना भी सम है जिहड़ा 9 होना चाहिए है, तो 9 दी हुंदी तुसी खुद समझदार हो, 6 तो लग जाओ, एक 6 होएगा तो दूजा 3 हो सकता है, पहला 3 तो दूजा 6 हो सकता है। ओके, उस तो बाद 5-4 कर दो, फिर 4-5 कर दो, एंड उस तो बाद मैनू नहीं लगता कोई 9 जोड़ बनेगा किधरों, ठीक है, ये 4 ही कंडीशन ने, तो यह आ जाएगा 4/36, 1/9 इसका भी आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि तुम्हें चंगे तरीके से समझ आ गया, आज टोटल आउटकम है डियर स्टूडेंट्स, टोटल आउटकम मैं बार बार दस रहा हाँ, तुम ये ना सोचो कि 36 कि सम लै रहे सर, मैं ये फॉर्मूला लाया है ठीक है, एक सिक्के के एक पासे के 6 आउटकम होंगे है, हुण जिन्ने कॉइन्स उछल जाएंगे इतने मैं रखा रहूंगा ठीक है, तो टोटल आउटकम हो सकती है, एक एक हो सकता है, दो दो हो सकते हैं, 3-3, 4-4, 5-5, 6-6, 1-2, 1-3, 1-4, 1-5, 1-6 है ना, इस तरीके में बहुत सारे हो सकते हैं, तुम 36 आउटकम देख सकते हो। अच्छा, डाइस नाल रिलेटेड एक तरह की क्वेश्चन होर हो सकती है, मैनू थोड़े दिन पहला ही क्वेश्चन देखने को मिलया सी, देखो डाइस तो अपने कोलों ही बनता है ना, तो देखो डाइस की शेप इस तरीके की है, एक साइड से ए बी एंड सी एंड डी एंड उस तो बाद ई, उस तो बाद एफ लिखने की बजाय उन्हें ए लिखता ठीक है, तो डाइस की शेप है ना ये, तो वह कहेंगे भी डाइस में उछालन से डी आन की की प्रोबेबिलिटी है, देखो डी आन की प्रोबेबिलिटी तो देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट्स डी तो एक ही है अपॉन टोटल आउटकम कितना 6, एंड जे तुहाडे तो पूछ लिया जाए ए आन की की प्रोबेबिलिटी है की संभावना है, तो तुसी देखो ए दो बार है, तो तुसी देखोगे फेवरेबल आउटकम कितना है 2/6, तो जिहड़ी प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट्स रहने वाली है वो 1/3 रहने वाली है, क्लीयर। सो ए सी अपना कंप्लीट चैप्टर प्रोबेबिलिटी रिगार्डिंग, संभावना नाल रिगार्डिंग, इस तरह की क्वेश्चनिंग लैके असी पीडीएफ तुहाडे नाल शेयर करांगे, कोई डाउट्स क्वेरीज हो तुसी पूछ सकते हो। उस तो इलावा स्टडी बजर एक पेड कोर्स लॉन्च करन जा रहा है, तुसी उसनू भी ज्वाइन कर सकते हो, दो जिहड़ियां मैथ्स दीआं डेमो क्लासेस होणियां सी हो चुकी हैं, कल असी पंजाबी एंड इंग्लिश एंड एसएसटी दे जिहड़े 2-4 लैक्चर्स तुहाडे लई ओपन छड्डांगे, तुसी देख सकते हो जी। थैंक्स टू ऑल ऑफ यू।